बीजापुर मुठभेड़ से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर, बड़े अपडेट के साथ आपको बताते हैं। वीडियो सामने आया मुठभेड़ का। वीडियो में गोलियों की आवाज भी सुनाई दे रही है। IBC 24 वीडियो की पुष्टि नहीं करता। बीजापुर में 13 नक्सली अब तक ढेर हो चुके हैं। मुठभेड़ में मारे गए नक्सलियों के शव भी बरामद कर लिए गए। मुठभेड़ स्थल से भारी मात्रा में हथियार भी बरामद कर लिए गए हैं। ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको दिखा रहे हैं, वीडियो भी आप देख सकते हैं। वीडियो जो इस वक्त आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जिसमें गोलियों की आवाज भी साफ तौर पर सुनाई दे रही है। ये वीडियो मुठभेड़ के समय का वीडियो बताया जा रहा है। हालांकि IBC 24 इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है। बीजापुर में 13 नक्सली अब तक ढेर हो चुके हैं और 13 नक्सलियों के शवों को बीजापुर भी लाया जा चुका है। तो मुठभेड़ में मारे गए सभी नक्सलियों के शव यहाँ पर बरामद कर लिए गए। एक बड़ा अपडेट भी सामने आया था और अब जो वीडियो सामने ये आपको टीवी स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं। हालांकि IBC 24 इस वीडियो की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन मुठभेड़ के समय का ये वीडियो बताया जा रहा है। गोलियों की आवाज भी इसमें साफ तौर पर सुनाई दे रही है। तो पुलिस और नक्सलियों के बीच यहाँ पर मुठभेड़ हुई थी, जिसमें 13 नक्सली ढेर हुए थे और उन सभी के शवों को बीजापुर वापस ले आया गया। तो बड़ी खबर इस वक्त की आपको दिखा रहे हैं और नक्सल सामग्री भी उस दौरान बरामद की गई थी। दूसरी तस्वीर आप अपने टीवी स्क्रीन पर देखेंगे। ये सभी हथियार हैं, नक्सल सामग्रियां हैं जो कि मौके से बरामद की गई है। सभी को बीजापुर भी ले आया गया था और IBC 24 ने सबसे पहले अपने दर्शकों को ये तमाम जो सामग्रियां नक्सलियों की ये दिखाई थी। इस वक्त भी दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर है। पहली तस्वीर की अगर बात करें तो ये वीडियो है जो कि मुठभेड़ के समय का वीडियो बताया जा रहा है। गोलियों की आवाज भी इसमें साफ तौर पर सुनाई दे रही है और दूसरी तस्वीर ये वही हथियार है, वही सामग्री है, नक्सल सामग्री जो कि बरामद की गई है।